बता दो खाने में कहा खाओगे? सब्जी बनाने जा रही हूँ मैं। खाने में मटर पनीर बना दो, मटर पनीर। ना ना मम्मी, छोले भटूरे, छोले भटूरे। मटर पनीर बनाएगा? छोले भटूरे बनेंगे। तो कह रहा हूँ मटर पनीर बनाएगा। जब मैं कह रहा हूँ छोले भटूरे बनेंगे। बस बस बस, कड़ी बन रही है, वही खानी पड़ेगी। कड़ी बन रही है तो हम जो की पूछ रहे कहाँ बना दूं, कहाँ बना दूं? मैंने तो नहीं पूछी, कहा पता तुम कड़ी की कह दो, पर ना तुम्हारे तो जुबान चटकारे ले रही है। पनीर खाएंगे, तुम्हारा बाप धर जावे ना यहाँ पनीर लाके। अरे ओए, इनका बाप ही लेके आया वो पनीर, सारे फिर तुम धर रखा, जाके देख ले। जब उनसे पूछ रही कहाँ बना दूं और मैं बता रहे पनीर बना दे तो बना देना जाके। हाँ, जैसे ये तो मेरी बात गैली मान लेवे और मौसू फालतू बोलने की जरूरत ना है। कड़ी बन रही है, कड़ी खानी पड़ेगी, ना तो वाह भी फैला दूंगी, फिर हवा ही खानी पड़ेगी।